कोटि समप्रभा निर्विघ्न करो मे देवा शुभ कार्येषु सर्वदा गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः तस्मै श्री गुरुवे नमः। लाल दे हलाली से हरुदर लाल नमो वज्र देह दानव जय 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 कपिसु जय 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 कपिसु जय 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 कपिसु। और आइए जितने लोग यहाँ पर विराजमान हो गए हैं एक बार जरा दोनों हाथ अपने उठा ले, एक नहीं दोनों हाथ। और उसके पहले एक निवेदन कि जो लोग चरण पादुका यानी जूते चप्पल पहन करके बैठे हैं हो सके तो जूते चप्पल निकाल करके बैठे, क्योंकि भगवान का भजन है। देखो हम लोग भी यहाँ कोई भी आपको जूते चप्पल पहना नहीं मिलेगा, थोड़ी सी ठंडी पड़ रही है लेकिन ठीक है, भगवान का नाम लेकर के अगर आज हम भजन में बैठे तो कोई ठंडी नहीं, कोई गर्मी नहीं, प्रकृति किसी भी प्रकार से हमारे ऊपर भारी नहीं हो पाएगी। तो अब अपने दोनों हाथ उठाकर एक साथ हमारे साथ जरा जयकार लगा ले, बोलिए महाकाल राजा की, बोलिए महाकाल राजा की, बोलिए गजानंद भगवान की। बताइए कोई भी शुभ कार्य करने से पहले हम किसको मनाते हैं? किनको? गणेश जी को। तो आइए आज भी हमारे साथ मिलकर मनाएंगे सभी लोग। कौन कौन मनाएंगे जरा जितने बैठे जरा हाथ उठा करके बता दे। वे आज करें शुरू संकीर्तन। आइए कहते हैं, ओ मेरे लाडले गणेश प्यारे प्यारे, गौरा मैया जी की आंखों के तारे, ओ मेरी सभा बीच में आ जाना जाना, ओ मेरे लाडले गणेश प्यारे प्यारे। हमारी इतनी सुंदर सभा लगी है, अगर गणेश जी आ गए तो सोचो अगर आगाज अच्छा हुआ तो अंजाम अपने आप अच्छा होगा। अगर गणेश जी आ गए और रिद्धि सिद्धि सहित आ गए तो सोचिए कि आज का ये जो आयोजन शुरू से लेकर आखिरी तक भगवान गणेश जी की कृपा से शानदार चलेगा और आप लोग खूब झूम कर
हर माल का 10 है, 10 रुपए हर माल है, 20 रुपए हर माल है, 30 रुपए हर माल। एक की दुकान सारा सामान 10 रुपए में हर माल है। मेरे सरकार आए सजा दो घर को गुलशन सा मेरे सरकार आए। अच्छा एक बात बताओ, रामलला का भवन तो आज बना है, रामलला टेंट में तो 550 वर्षों से है, लेकिन आप सभी लगातार मिलकर कारवा सागर आमंत्रित है। 14 जनवरी तक भोजपाल महोत्सव मेला रहेगा। आइए मैडम, सेल लगी है, 200 रुपए, 200 रुपए, 250 रुपए, 300 रुपए, 400। मेला परिसर में 2 स्थानों पर टॉयलेट का निर्माण किया गया है। एक मंच को भी दाईं ओर मेले में आए बंधु, यहाँ कुछ ही देर बाद कार्यक्रम प्रारंभ होगा। शानदार कलाकार आप हम सबके बीच में मध्य प्रदेश का गौरव प्रचंड भगत का शानदार कार्यक्रम जरूर देखते जाइएगा। आज के प्रस्तुति देने आ रहे बॉलीवुड स्टार मध्य प्रदेश का गौरव प्रचंड भगत जरूर सुनते जाइएगा। आपका मन में होने दावा है मेरा। कुछ ही देर में कार्यक्रम प्रारंभ होगा। याद रखिए, काउंटर में सीधे सीधे दे रहे हैं। जिसकी जोड़ी चाहिए अंदर से मांग ले, जोड़ी यहाँ नहीं मिलेगी, जोड़ी अंदर से आएगी। इन्होंने 2 करोड़ रुपए जीते हैं। Jesus,
हनुमान का छोटे वाले बच्चों ध्यान दीजिएगा, आपका जो कंप्लेंट आ रही है दूसरी तीसरी कंप्लेंट आई है, मजबूरन हमको आपके काम में कब्जा करना पड़ेगा, उससे बच कीजिएगा। बच्चे को देखो अब हम लोग वाले में जा रहे हैं अभी बोलो पूरे करके मैनेजर बदल चलो पूरा मैंने आ गया चले मेरे लीडर जानिए पूरा मैनेजर आ रही है पूरे में आ गया पूरा करके मैनेजर आ गया मेरा जानिए पूरे में का मैनेजर आ गया
माल का दर्जी 10 रुपए हर माली, 20 रुपए हर माली, 30 रुपए हर माली। एक ही दुकान सारा सामान 10 रुपए में हर माली। 10 रुपए में हर माली, 10 रुपए में हर माली, 200 वाला 200 में, कोई भी नहीं, 300 रुपए में है, 300 रुपए में, 150 वीडियो बना रहा हूँ ये।